गाइज, आपने कभी आसमान में उड़ती हुई एरोप्लेन के पीछे इन सफेद लाइनों को देखा है? ये उड़ती हुई हवाई जहाजों के पीछे से क्यों निकलता है और क्या होता है? तो गाइज, आपके दिमाग में ऐसे सवाल कभी आए हैं? तो बने रहे इस वीडियो पे, गजब का इंफॉर्मेशन हम आपको देंगे। नासा की एक रिपोर्ट बताती है कि विमान के पीछे आसमान में बनने वाली इन सफेद लकीरों को कंट्रेल्स कहते हैं, जो एक प्रकार की बादल ही होती है जो आम बादलों से अलग होती है। जब विमान धरती से लगभग 8 किलोमीटर ऊपर और -40 डिग्री तापमान पर उड़ रहा होता है तो एरोप्लेन या रॉकेट के एग्जॉस्ट से एरोसॉल निकलते हैं और आसमान की नमी एरोसॉल के साथ जमकर कंट्रेल्स बनाती है, यानी इन्हीं सफेद लकीरों का निर्माण होता है।